नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंकित और बहुत बहुत स्वागत है हमारे टेक्निकल स्टडी यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करेंगे लेनोवो आइडियापैड 320E लैपटॉप का, जो कि काफ़ी ही एक अच्छी ब्रांड है, और जानेंगे इसके स्पेसिफिकेशन एंड फीचर्स के बारे में। ये लैपटॉप काफ़ी ही अच्छी है, खासकर स्टूडेंट और ऑफिस के लिए। तो बिना समय गवाए चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, मैंने इसे फ्लिपकार्ट से बिग मिलियन डे ऑफर में ऑर्डर किया था। इसकी मार्केट प्राइस है 27,000 रुपये और यहाँ पर मुझे मिला है केवल 21,490 रुपये में। और ये है इसकी बिल, आप देख सकते हैं। यह बहुत ही चीप रेट है, स्टूडेंट लोगों की बजट की है। इसकी पैकेजिंग की बात करें तो ये थोड़ा पिचकी हुई है और थोड़ा ज़्यादा ही बिग साइज है। अब इसे ओपन करते हैं और देखते हैं अंदर क्या क्या है। तो अंदर एक और पैकेट है और बबल्स रैपर से पैक की हुई है। तो इसे अभी रिमूव करते हैं। चलो, ये अभी हो गया रिमूव। तो ये है इसकी स्टील सील। कभी भी ऑनलाइन लैपटॉप बाय करते हैं तो ये स्टील सील अवश्य देखें। अगर ये सील टूटी हुई है तो इसे ना रखें, इसे तुरंत वापस कर दें। तो अभी ये सील को काट कर देखते हैं अंदर क्या क्या है। तो अंदर अच्छी तरह से फोम दिया हुआ है इसकी सुरक्षा के लिए। और ये है इसकी पावर अडेप्टर, जो आधुनिक है, बिना किसी कनेक्टर वायर का। यह 20 वोल्ट 2.2 एम्पियर का है। और ये है अपन का लैपटॉप। इसके साथ ये मैनुअल लीफलेट और देखता हूँ और क्या क्या है। और कुछ भी नहीं है। इसकी ड्राइवर सीडी नहीं दी गई है। इसकी ड्राइवर आप इसकी वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अब इसके प्लास्टिक रैपर को हटाकर इसे देखते हैं। आप देख सकते हैं इसकी ब्राइटनेस टैग को, जो बहुत ही खूबसूरत लग रही है। अब इसे खोलते हैं। वाओ, क्या स्टाइलिश लुक है इसकी। आप देख सकते हैं इंटेल कोर i3 का स्टिकर लगा हुआ है। और ये है इसकी टच पैड, जो एक फ्लैट है। इसके लेफ्ट और राइट क्लिक को काफी अच्छे से इनबिल्ट किया गया है। और इसके कीपैड काफी स्टाइलिश है, ये हैच भी नहीं करते हैं। और राइट साइड के कॉर्नर पर इसका पावर बटन दिया गया है।
अब बात करते हैं इसकी पोर्ट की, तो इसमें SD कार्ड स्लॉट दिया गया है, USB 3.1 जनरेशन 1 का 1 स्लॉट दिया गया है, हेडफोन सॉकेट दिया गया है, एक्सटर्नल माइक इसी में कनेक्ट होगा, USB 2.1 की 2 स्लॉट दिया गया है, HDMI का सिंगल स्लॉट दिया गया है, 1 लाइन पोर्ट दिया गया है और पावर अडेप्टर पॉइंट दिया गया है। DVD राइटर भी दिया गया है इसमें। इसमें 2 स्टीरियो स्पीकर भी दिया गया है और कूलिंग फैन भी दिया गया है और ये है इसकी बेस गार्ड, जिससे कि ये अच्छी तरह से एक ही जगह पर बैठ पाए। ये बहुत ही स्लिम स्टाइलिश डिजाइन की है और इसका वजन केवल 2.2 kg का है। अब इसकी पावर ऑन कर देखते हैं इसकी परफॉर्मेंस कैसी है। तो ये आया लेनोवो का लोगो। ओह शिट, इसमें OS इंस्टॉल नहीं है, OS इंस्टॉल करनी पड़ेगी। तो OS इंस्टॉल कर इसकी परफॉर्मेंस दिखलाता हूँ। तो दोस्तों मैंने इसमें विंडो 10 Pro OS को इंस्टॉल किया है, आप देख सकते हैं, जो कि काफ़ी ही स्मूथ चल रही है, किसी तरह का कोई परेशानी नहीं हो रही है। दोस्तों अब बात करते हैं इसकी स्पेसिफिकेशन की। तो इसमें 15.6 इंची का HD डिस्प्ले दिया गया है। इसमें हार्ड डिस्क 1 TB दिया गया है, 2 GHz इंटेल कोर i3 का प्रोसेसर दिया गया है, रैम 4 GB DDR4 को दिया गया है। इसमें 2 सेल की 30 वाट्स आवर्स की बैटरी दी गई है, जो 4 घंटे बड़े ही आराम से चलते हैं और ऑपरेटिंग सिस्टम टाइप 64 बिट दिया गया है। इसके ड्राइवर और फीचर्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, चेक आउट वीडियो डिस्क्रिप्शन। तो बस आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक कर दें और भी अनबॉक्सिंग वीडियो के लिए सब्सक्राइब दिस चैनल। तो फिर मिलते हैं ऐसे ही एक और नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।